तो ये एक्सेल मशीन का मोस्टर मशीन है और फैन चल रहा है मशीन का, प्लेट नहीं चल रहा है। हटाएंगे और दूसरा कार्ड लगाएंगे यहाँ पे। बना देंगे और इसके टॉप कार्ड को यहाँ का जैक अच्छा से निकालेंगे, बाहर निकाल देना है। यहाँ से आराम से पकड़ के हिलाना है, फिट ना जाए। मल्टीमीटर, ठीक है। ये कार्ड को बाहर निकालेंगे और ये मोस्फेट को बाहर निकालेंगे और ये ट्रांसफार्मर को बाहर निकालेंगे। ये तीन को बाहर निकालेंगे। इसको ट्रांसफार्मर सही है या नहीं है, और ये मुझ पर शॉर्ट है तो मुझे को ये कार्ड जो है ये जल गया है, देखो फायरिंग हो गया यहाँ से 3878 का। और ये 24 वोल्ट सप्लाई कार्ड है जो 7 पिन वाला। ये ट्रांसफार्मर है 24 वोल्ट सप्लाई के लिए। मोस्फेट को यहाँ लगाएंगे। एक को काट लेंगे। स्विच का वोल्टेज भी सही है और ये डिस्प्ले भी चेक करना। तो ये इसका आउटपुट है।